बाथरूम साठी निघून गेले सर्व एम आय एम अध्यक्ष व कार्यकर्ते यांनी ते येत नाही तोपर्यंत त्यांच्या खुर्शीला नियोजन चिटकवले तोपर्यंत निवासी जिल्हाधिकारी आले तो सर्वांना सांगितले कोणीही बाहेर जाणार नाही पोलिसांना बोलाव गुन्हे दाखल करा एम आय एम चे अध्यक्ष व कार्यकर्ते त्यांच्या कार्यालयातच खाली बसलेत आमच्यावर गुन्हे दाखल करा इतर बरेच पाठी पंधरा ते वीस जण किंवा खासदार माजी मंत्री यांच्याबरोबर पाच पंचवीस कार्यकर्ते येतात त्यावेळेस नियमावले कुठे जाते असा सवालही केला व तुमच्यावरही आम्ही गुन्हा दाखल करू असेही म्हटले व आम्ही आमच्या वैयक्तिक कामाला आलो नाहीत दुकाने गैरमार्गाची दुकाने बंद राहावी नऊ ऑक्टोबर रोजी मोहम्मद पैगंबर जयंती असल्याने चांगल्या कामासाठी आम्ही निवेदन देण्यात आलो आहे तोपर्यंत शहर पोलीस ठाण्याचे निरीक्षक नितीन देशमुख पोलीस तापा आला सर्व एम आय सदस्यांवर गुन्हा दाखल करा असे निर्देश निवासी जिल्हाधिकारी यांनी दिले त्यानंतर सर्वांना शहर पोलीस स्टेशन नेण्यात येऊन गुन्हा दाखल करण्याची प्रक्रिया सुरू होती एमआयएम अध्यक्ष यांनी सांगितले आम्ही गुन्हा दाखल करू त्यानंतर मुलाखत देऊ असे सांगितले पुढील पोलिसांची कारवाई सुरू होती बैठते हम कोई भी कर नहीं रहे यार कोई जाके हंगामा नहीं किया हमने हम सिर्फ एक निवेदन लेके आए आपको निवेदन देने के लिए और तुम हमको बोलते हैं कि पांच लोग आने का पांच से छह लोग भी कोई चलेगी नहीं बिंदास ले सकते जो और भी बहुत सारे लोग ऐसे पूरा वेपन दू बारे ठिकाणी बारे जन निवेदन देता नहीं

ने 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 चले गए कुर्सी आरोप दादागिरी की भाषा करते क्या तुम्हारे ऊपर गुना मोन करेंगे डिपार्टमेंट को बुला के तुमको अरेस्ट करेंगे हमारे साथ ऐसा बर्ताव कर रहे दूजा भाव कर रहे भाजपा सेना वाले जब भी आएंगे उनका निवेदन लेंगे उनको रिस्पॉन्स देंगे और हमारे साथ दूजा भाव कर रहे ऐसा क्या भाई जो निवेदन है तुम्हारा हम लेंगे नहीं और साहब उठ के डायरेक्ट कैबिन में गए आज ये जो निवेदन जो है आज वो काय का पैगम्बर का जयंती का है कल को जो भी है यहाँ जो आए थे लेके हम जो शराब खाने जो चलते है जो वायु शॉप चालू रहते है इसके बारे में लेके आए थे हम ये नहीं चाहते तीन साल से हम कोरोना के अंदर आज तक कभी हमने सर मनाया नहीं अब तीन साल के बाद जो मौका मिला हमारे को इसके लिए हम निवेदन लेके ये आए कि जो दुकानें शराब की है वो दुकानें बंद होना चाहिए और साहेब हमारा निवेदन नहीं ले, ले रहे आगे के जो भी है उसके जिम्मेदार साहेब रहने वाले जयंती के दिन शराब की दुकानें दुकाने रहनी चाहिए इस बात का निवेदन हम साहेब को देने के लिए आए हम पांच जिनों सात लोग आईये हम पांच सात लोग घुसे जैसे घुसे बस बस तो साहेब बाहर निकल गए इस बात का मैं यहाँ पर निशान करता हूँ साहब ने अपनी कुर्सी नहीं छोड़ना चाहिए था और ये निवेदन हमारा स्वीकार करना चाहिए था हमारे साथ हमारे साथ साहब ने दूसरा भाव किया इसलिए मुसलमान है इसलिए पार्टी मुस्लिम लीग है इसलिए पार्टी मर्जी मस्जिद मुस्लिम लीग है साहब ये चुकी का दौरान है आपका मैं निषेध करता हूँ आपने ये मजबूरन हमारी पार्टी के महिला जिला अध्यक्ष ऊपर जिन्होंने दिया चुपकाया इस बात को लेकर आप कि बंद आपने लेने के बाद में हमारे लिए क्यों पाबंदी है सिर्फ अपने लिए पाबंदी रहेगी क्या यार यहाँ आप ये साहब बोल रहे हैं कि भाई पुलिस डिपार्टमेंट को ला के तुम्हारे गुना दाखिल करते हम यहाँ बढ़िया ले हमारे ऊपर गुना दाखिल करो अभी भाव हो रहा है अपने साथ में संजय यहाँ का जो है एक एक घंटा बताया जाता है यहाँ का का जो है यहाँ हर टाइम यही अपने साथ हो रहा है संजय क्या अभी हम यहाँ से उठेंगे नहीं आपको अटक करके और साहब ने हमारे साथ में जो हरकत कर ली ये गलत हरकत है अब साहब के बारे में एक नियोजन हमारा खुद का रहेगा पक्ष्याकडे तर मी जिल्हादक्ष अभी पुरावो नगर आज साकते बारे में एक निवेदन मैं को तैयार करके लाऊंगा अभी अरे मामी प्रशासनाचीच मदत करण आलेलो मोहम्मद पैगंबर जी वर्षी चार दुपहर दारूच्या दुकाना दा बंदर आवे आणि प्रशासनाला मदत व्हावी शांतता आणि प्रशास शांततेचा वि भंग होऊ नये म्हणून आम्ही हे निवेदन देण्यासाठी तुम्हाला आलेलो होतो तुम्ही आम्हाला बघून उठून गेला नाहीलाजस्तो आम्हाला खुर्चीला निवेदन चिपकावावं लागलं आणि आता तुम्ही जर म्हणताय की आमचा गुन्हा दाखल व्हावा आम्ही त्याच्यासाठी तुमच्या हिशोबाने तुम आम्हाला आम सुद्धा न्याय मिळाला पाहिजे आम्ही काही आमच्या स्वार्थेसाठी आलेलो नाही वैयक्तिक फायद्यासाठी इथे आलेलो नाही आम्ही सुद्धा जो भी करता कर सकते घुर्ची लोक निवेदन याचे बाहेर निकल

दादी दादी दे दे आज चाते संपले पुनः भेटो ब्र